guys, welcome to my YouTube channel Vyanech Lifestyle. This is Bhavya here. Today I have come up with a new beauty video for you. तो आज की इस ब्यूटी वीडियो में हम बात करेंगे फेस पैक फॉर ड्राई स्किन। जिन लोगों की रूखी त्वचा होती है उनके लिए मैं आपको घर पर ही फेस पैक बनाना सिखाऊंगी। अक्सर सर्दियों के मौसम में हमारी त्वचा ड्राई हो जाती है, तो आइए देखते हैं हमारी इस वीडियो को कि कैसे आप फेस पैक घर पर ही तैयार कर सकते हैं। टिप नंबर 1, नींबू दूध और हल्दी। इसके लिए आपको आधी कटोरी दूध लेना है और उसके अंदर आप कुछ बूंदे नींबू के रस की और चुटकी भर हल्दी पाउडर को मिक्स कर लीजिए। फिर इन तीनों चीजों को अच्छे से मिलाकर आपको अपने चेहरे पर लगाना है, जिससे आपके चेहरे का रंग साफ होता है और आपकी त्वचा से ड्राइनेस भी दूर हो जाएगी। टिप नंबर 2, बादाम और अंडा। बादाम और अंडे के अंदर ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो आपकी त्वचा के रूखेपन को दूर करता है। तो अगर आप अंडे का जो जेली पोर्शन होता है और उसके अंदर आप कुछ बादाम के टुकड़ों को पीस कर अपने चेहरे पर लगाएंगे, इससे आपकी स्किन की ड्राइनेस जल्दी ही ठीक हो जाएगी। टिप नंबर 3, केला और दही। केले का जो मैश पोर्शन होता है उसको आपको अच्छे से पीस कर अपने फेस पर लगाना है। आप चाहे तो अपने चेहरे के रंग को गोरा करने के लिए उसके अंदर एक चम्मच दही को भी मिला सकते हैं। इससे आपका रंग जल्दी ही गोरा होता है और सर्दियों में जो ड्राई स्किन होती है वो भी दूर हो जाती है। टिप नंबर 4, एलोवेरा और खीरा। एलोवेरा जेल के अंदर ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो आपकी स्किन की नेचुरली टोनिंग करता है, और अगर आप भी ड्राई स्किन की प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो ऐसे में आपको एलोवेरा के रस को अपने चेहरे पर लगाना चाहिए। आप इसके अंदर कुछ बूंदे खीरे की रस की भी मिला सकते हैं, इससे आपकी स्किन की जो टैनिंग होती है वो जल्दी ही हट जाती है। तो आज की इस ब्यूटी वीडियो में हमने जाना फेस पैक फॉर ड्राई सेंसिटिव स्किन। अगर आपकी स्किन भी ड्राई और सेंसिटिव है तो आपको इन चार फेस पैक्स को घर पर ही बनाकर तैयार करना चाहिए और इनको अपने फेस और नेक दोनों जगह आप अच्छे से लगाएं। इससे आपकी स्किन की ड्राइनेस जल्दी ही दूर हो जाएगी। So this much is for today and I will be back with more beauty videos on my channel. For that, subscribe my channel Vyanech Lifestyle. Till then, stay happy and stay beautiful. Bye.